गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये जो वीडियो देख रहे हैं एक ओपन कास्ट कोल माइंस का वीडियो है। इस वीडियो में आप देख रहे हैं एक मशीन है जिसका नाम बेको है। बेको जो आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, बेको वो आगे बढ़ रही है। बस मेरा यहीं पे क्वेश्चन है और एक जानकारी भी है लोगों के लिए, जो मशीन इस तरह से जो आगे बढ़ती है इसको क्या कहते हैं? ओपन कास्ट टर्मिनोलॉजी में इसको मार्चिंग कहते हैं। हम लोग इसको मशीन का मार्चिंग कहते हैं। तो ये मशीन बेको जो है अभी मार्चिंग कर रही है अपने गंतव्य स्थान में जाने के लिए, जहाँ पे इसे काम करना है। ये मशीन बहुत यूज़फुल मशीन है, इसके बारे में आगे के वीडियो में आपको बताऊंगा।